हे गाइस, मैं हूं साइस्ता। आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल शाही आजाद रेसिपी में। तो मैं आज काढ़ा बनाने जा रही हूँ। तो काढ़ा बनाने के लिए हम लोग के पास आसानी से ये सब चीज़ घर के ही जो सामान होते हैं, मैं उसी सामान से बनाकर आप लोग को बताने वाली हूँ। तो मैं काढ़ा बनाने के लिए यहाँ पे सबसे पहले मैं यहाँ पे 6 पीस मैंने यहाँ पे लौंग लिया है और तीन दालचीनी लिया है और 2 छोटी इलायची 2 पीस में ली है। यहाँ पे काढ़ा बनाने के लिए बहुत ये स्पेशल होता है, ऑप्शनल है ये। थोड़ी सी हल्की सी मैंने यहाँ पे काली मिर्च का पाउडर लिया है, जो हमारा काली मिर्च का पाउडर भुना हुआ है। और अदरक तो आप जानते ही हैं, अदरक से बहुत ही ठंडी के मौसम में काढ़ा बनाने से बहुत ही स्वस्थ हेल्थ के लिए अच्छी होती है। तो मैं काढ़ा बना रही हूँ। और यहाँ पे मैंने नमक लिया है और यहाँ पे मैं थोड़ी सी चीनी ली हूँ। तो चलिए सबसे पहले काढ़ा बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 2 से 3 इंच पानी लिया है काढ़ा बनाने के लिए। तो अब हम इसे सस्पेन को गैस पे हाई फ्लेम पे उबाल आने तक औंटेंगे। पानी को हम अच्छे तरीके से हमें इसे उबाल आने तक औंटनी है। तो देखिए कितना अच्छा इसमें पानी में उबाल आ रहा है और भी अच्छे तरीके से हम इसे पानी को उबालेंगे। तो पानी जैसे ही हमारा थोड़ी सा उबल जाएगा तो इस स्टेज पे हम यहाँ पे रख देंगे ये सब। इससे काढ़ा बहुत ही अच्छा, इसमें जो भी हमारा फ्लेवर है वो अच्छे तरीके से आ जाता है। तो थोड़ी देर के लिए हम फ्लेम को मीडियम करेंगे। मैं यहाँ पे बेलन की मदद से इसे ये कर लूँगी। आपके घर में अगर वो कूटने वाला हो तो आप उसमें भी रख कर इसे कूट सकते हैं अदरक को अच्छी तरीके से। तो अब हम पानी में रखेंगे अदरक को, कूटा हुआ अदरक को। तो अदरक को बहुत ही अच्छे से हमने कूट लिया है। अब हम यहाँ पे स्पून से 4 स्पून हमारा अदरक काढ़ा के लिए, हाफ स्पून से थोड़ी सी कम काली मिर्च पाउडर, हाफ स्पून नमक हमें डालना है, 1 स्पून हमारा चीनी। मैं यहाँ पे 1.5 स्पून रख रही हूँ। अब अच्छे से उबाल लानी है ताकि हमारा चीनी सब अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। तो हम लोग बेहतरीन से इसे उबाल लाएंगे। जब तक उबाल आए, जब तक हमारा कलर भी काढ़ा का बहुत अच्छा आ जाएगा। जितना हम इसे उबालेंगे उतना ही हमारा काढ़ा बहुत बेहतरीन बनेगा। हमें एकदम उबाल लेना है बढ़िया से। फ्लेम को हम मीडियम करेंगे अब। तो उबाल जितना हम लाए हैं उतना ही बेहतरीन हमारा कलर बना है, एकदम ब्राउन कलर। फिर से हम इसे हाई फ्लेम करेंगे और ऐसे ही अच्छे से धीरे धीरे करके हम इसे उबाल अच्छे लाएंगे। स्पून से हम धीरे धीरे बीच में चलाते रहेंगे। तो दोस्तों, मैं आप लोग के लिए हमेशा न्यू वीडियोज़ लाती रहूँगी। आप लोग हमारे वीडियोज़ को शेयर करें दोस्तों के साथ और लाइक करें और कमेंट्स करें और सब्सक्राइब करें। और फिर मैं हमेशा ऐसे ही कुछ भी हमेशा आप लोग के सामने शेयर करूँगी वीडियोज़। तो हमारा काढ़ा बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो हम इसे अब सर्व कर लेंगे बस। वाह, हमारा काढ़ा रेडी हो चुका है। अब हम यहाँ पे इसे छन्ना की मदद से हम इसे छान लेंगे ताकि हमारा अदरक जो भी है वो हमारे पीने में ना आए गिलास में। तो हो गया दोस्तों, काढ़ा हमारा बिल्कुल रेडी है। ये काढ़ा हेल्थ के लिए, खांसी के लिए बहुत ही अच्छा होता है। आप लोग ज़रूर से ज़रूर इसे ट्राई करें और शेयर ज़रूर करें। आप लोगों को कैसा लगा हमारा काढ़ा।